इस कविता का नाम है सदियों का संताप। बिता दिए हमने हजारों वर्ष इस इंतजार में कि भयानक त्रासदी का युग अधबनी इमारतों के मलबे में दबा दिया जाएगा किसी दिन जहरीले पंजों समेत। फिर हम सब एक जगह खड़े होकर हथेलियों पर उतार सकेंगे एक एक सूर्य जो हमारी रक्त शिराओं में हजारों परमाणु क्षमताओं की ऊर्जा समाहित करके धरती को अभिशाप से मुक्त कराएगा। इसलिए हमने अपनी समूची घृणा को पारदर्शी पत्तों में लपेटकर ठूंठे वृक्ष की नंगी टहनियों पर टांक दिया है, ताकि आने वाले समय में ताजे लहू से महकती सड़कों पर नंगे पांव दौड़ते सख्त चेहरों वाले सांवले बच्चे देख सकें, कर सकें प्यार दुश्मनों के बच्चों से, अतीत की गहनतम पीड़ा को भूलकर। हमने अपनी उंगलियों के किनारे पर दुस्वप्न की आंच को असंख्य बार सहा है, ताजा चुभी फांस की तरह। और अपने ही घरों में संकीर्ण पतली गलियों में कुनमुनाती गंदगी से टखनों तक सने पांव में सुना है दहाड़ती आवाजों को किसी चीख की मानिंद, जो हमारे हृदय से मस्तिष्क तक का सफर तय करने में थक कर सो गई है। दोस्तों, इस चीख को जगाकर पूछो कि अभी और कितने दिन इसी तरह गुमसुम रहकर सदियों का संताप सहना है। वो मैं हूं, मुंह अंधेरे बुहारी गई सड़क में जो चमक है वो मैं हूं। कुशल हाथों से तराशे खिलौने देखकर पुलकित होते हैं बच्चे, बच्चे के चेहरे पर जो पुलक है वो मैं हूं। खेत की माटी में उगते अन्न की खुशबू मैं हूं, जिसे झाड़ पोंछ कर भेज देते हैं वे उनके घरों में, भूलकर अपने घरों के भूख से बिलबिलाते बच्चों का रुदन, रुदन में जो भूख है वो मैं हूं। जिसे झाड़ पोंछ कर भेज देते हैं वे उनके घरों में, भूलकर अपने घरों के भूख से बिलबिलाते बच्चों का रुदन, रुदन में जो भूख है वो मैं हूं। प्रताड़ित शोषित जनों के क्षत विक्षत चेहरों पर घावों की तरह चिपके हैं संताप भरे दिन। प्रताड़ित शोषित जनों के क्षत विक्षत चेहरों पर घावों की तरह चिपके हैं संताप भरे दिन। उन चेहरों में शेष बची हैं जो उम्मीदें अभी, वो मैं हूं। पेड़ों में नदी का जल, धूप हवा में श्रमिक शोणित गंध, बाढ़ में बह गई झोपड़ी का दर्द, सूखे में दरकती धरती का बांझपन, वो मैं हूं, सिर्फ मैं हूं। इसका नाम है बिटिया का बस्ता। घर से निकल रहा था दफ्तर के लिए, सीढ़ियां उतरते हुए लगा जैसे पीछे से किसी ने पुकारा। आवाज परिचित आत्मीयता से भरी हुई, जैसे बरसों बाद सुनी ऐसी आवाज, कंधे पर स्पर्श का आभास। मुड़कर देखा, कोई नहीं, एक स्मृति भर थी। सुबह सुबह दफ्तर जाने से पहले जैसे कोई स्वप्न रह गया अधूरा। आगे बढ़ा स्कूटर स्टार्ट करने के लिए, कान में जैसे फिर से कोई फुसफुसाया। अधूरी किताब का आखिरी पन्ना लिखने पर पूर्णता का एहसास, जैसे पिता की हिलती मूछें, जैसे एक नए काम की शुरुआत, नया दिन पा जाने की विकलता। रात की खौफनाक डरावनी प्रतिध्वनियों और खिड़की से छनकर आती पीली रोशनी से मुक्ति की थरथराहट। भीतर कराहते कुछ शब्द, बचे खुचे हौसले, कुछ होने या ना होने के बीच दरकता विश्वास। कितना फर्क है होने या ना होने में। सब कुछ अविश्वसनीय सा, जोड़ तोड़ के बीच उछल कूद की आतुरता, तेज तीखी प्रतिध्वनि में चीखती हताशा। भाषा अपनी फिर भी लगती है पराई सी, विस्मृत सदियों सी कातरता अवसादों में लिपटी हुई। लगा जैसे एक भीड़ है आसपास, बेदखल होती बदहवास। चारों ओर जलते घरों में उठता धुआं, जलते दरवाजे खिड़कियां, फर्श अलमारी, बिटिया का बस्ता, जिसे सहेज कर रखती थी करीने से एक एक चीज,
पेंसिल, कटर और रबर, कॉपी, किताब, हेयर पिन, फ्रेंडशिप बैंड। बस्ता नहीं, एक दुनिया थी उसकी, जिसमें झांकने या खंगालने का हक नहीं था किसी को। जल रहा है सब कुछ धुआं धुआं, बिटिया सो नहीं रही है अजनबी घर में जहां नहीं है उसका बस्ता। गुहाना की चिड़ियांद फैली है हवा में, जहां आतताई भांज रहे हैं लाठी, सरिये, गंडासे, पटाखों की लड़ियां, दिया सलाई की तिल्ली और जलती आग में झुलसता भविष्य। गर्व भरे अट्टहास में पंचायती फरमान, बारूदी विस्फोट की तरह फटते गैस सिलेंडर, लूटपाट और बरजोरी। तमाशबीन, शहर, पुलिस, संसद, खामोश, कानून, किताब और धर्म। कान में फिर से कोई फुसफुसाया, सावधान, जले मकानों की राख में चिंगारी अभी जिंदा है। ठाकुर का कुआं। चूल्हा मिट्टी का, मिट्टी तालाब की, तालाब ठाकुर का। भूख रोटी की, रोटी बाजरे की, बाजरा खेत का, खेत ठाकुर का। वाह। बैल ठाकुर का, हल ठाकुर का, हल की मूठ पर हथेली अपनी, फसल ठाकुर की। कुआं ठाकुर का, पानी ठाकुर का, खेत खलिहान ठाकुर का, गली मोहल्ले ठाकुर के, फिर अपना क्या, गांव, शहर, देश। वाह, बहुत बढ़िया।